जिस रोग में वायु शिरः स्रोतसों में गतिशील होकर बाहर निकलती है उसे कास कहते हैं। आयुर्वेद में कहा है कसनात कासा। यह दो प्रकार की है, शुष्क और सकफ यानी ड्राई और प्रोडक्टिव। अब मैं आपको 5 ऐसे उपाय बताऊंगी जिसको अपनाकर आप अपनी सर्दी खांसी जुकाम से बहुत इजीली आराम पा सकते हैं। नंबर 1, आयुर्वेद में सबसे पहला बताया गया है किसी भी बीमारी की चिकित्सा निदान परिवर्जन। जिन कारणों से बीमारी उत्पन्न हुई है उनको रोक देना। अगर हम कास की बात करें तो रूक्ष, शीतल और स्निग्ध आहार का सेवन नहीं करना है, अतिश्रम अति व्यायाम नहीं करना है और आपको धूल और धुएं से बचना है। नंबर 2 उपाय, गौजिवादि क्वाथ का सेवन करना है दिन में 3 से 4 बार। नंबर 3, लवंग आदि वटी का सेवन करना है दिन में 3 बार। 2-2 गोली आपको मुंह में डालकर चूसनी है। नंबर 4, सीतोपलादी चूर्ण जो आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा, इसको आपको 1-1 ग्राम दिन में 2 बार खाना खाने के बाद शहद में मिलाकर चाटना है। नंबर 5, आपको दूध, मीठे पदार्थ से, दही का सेवन नहीं करना है और दिन में सोना नहीं है।